अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो आज के व्लॉग में हम लोग करने वाले हैं बारबेक्यू। ये देखें, अभी हम लोगों ने सामान ले लिया है। ये चिकन भी है, साथ ये धनिया, ये मसाले हैं। उसके बाद ये देखें, बाकी भी घी भी है, सब कुछ है। और रात को हम लोग करेंगे बारबेक्यू। तो हमें थोड़ी सी आप लोगों को कुछ ना कुछ मिसिंग लग रहा होगा, तो वही अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ क्या मिसिंग लग रहे हैं। तो सीखे मिसिंग हैं, तो अभी सीखे लेते हैं। यहीं से हम लोग शॉप से सीखे लेने आए। ये सामने शॉप है, ये देखें, ये सामने शॉप है, मेगा मार्ट है। ये मेगा मार्ट, ये निगाना चौक पे आपने देखा ही होगा, अलनूर मेगा मार्ट। यहाँ से चेक करते हैं सीखें और लेके चलते हैं अपने बारबेक्यू के लिए। अभी अंदर चलते हैं। ये है मेगा मार्ट, अभी अंदर से भी आप लोगों को दिखाते हैं। ये यहाँ पे साथ सब्जी भी है, ये देखें। यहीं से हम लोग शीशे लेने आए हैं। नहीं है इनके पास, वैसे बेटे बना। ये मेगा मार्ट, इसमें ये है। ये देखें, ये मेगा मार्ट है। ये देखें, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें पड़ी हुई हैं। ये देखें, गोल 50 ग्राम यही है 50 ग्राम। ये देखें मेरे बाबा, यहाँ पे सारा सामान आपको मिल जाएगा। जैसे ये देखें, टब भी हैं, ब्रश भी हैं, बर्तन धोने का सामान, हर तरह का अचार यहाँ से भी मिलता है। अचार भी है। ये देखें, ड्राई फ्रूट्स भी हैं। ये देखें, यहाँ पे बर्तन भी है, बर्तन भी मिल जाएंगे आपको, बर्तन देख लें। ये देखें, ग्लासेस कितने प्यारे प्यारे हैं। बच्चों के टिफ़िन वगैरह भी हैं। ये देखें, ये डस्टबिन वगैरह, ये खूंटियाँ भी हैं हैंग करने के लिए, वॉशरूम के अंदर लगा लें। चेयर्स भी हैं, यहाँ पे फुटबॉल वगैरह भी हैं। ये गाड़ियाँ, इस तरफ टॉयज भी हैं। ये देखें। तो अभी यहाँ पे तो सीखें नहीं मिली, अभी चलते हैं किसी और शॉप पे सीखें देने के लिए और देखते हैं वहाँ से सीखें मिलती हैं। यहाँ पर तो नहीं मिली, अलनूर पे यहाँ पे आए हैं हम लोग, यहाँ पे चेक करने के लिए। यहाँ पर हैं सीखें कि नहीं, यहाँ पर देखते हैं। ये सीखें तो हैं, देख बस ये पड़ी हो कितने देखते 50 की देंगे। ये देखें, यहाँ पे और भी सामान है। भी सीखें तो हमने ले लिए हैं, भी दिखाते हैं गाड़ी में। ये सीखे लेने आए हैं यहाँ से। ये जगह का नाम ये है, बिल्कुल निगाना चौक का जो गोल जगह है ना, उससे आपने इस तरफ आना तो ये जगह है। यहाँ पर देखें, ये सारे घर के सामान के लिए सारी चीज़ें हैं, जैसे बास्केट हो गई, टब हो गए, ये हो गए, डस्टबिन हो गए, अलग अलग तरह के डस्टबिन भी हैं। ये देखें, यहाँ पे टिफ़िन भी हैं। ये टोकरियाँ सब्जियाँ वगैरह काटने के लिए। ये देखें, यहाँ पर देखें, ये रहे शीशे के गिलासेस।
ये देखें, ये रहे बर्तन, तवे वगैरह। ये देखें, यहाँ पे भी हैं। ये देखें, यहाँ पे प्लेट्स देखें कितने प्यारे प्यारे डिज़ाइन की है। ये देखें, शीशे भी हैं। ये देखें, यहाँ पे ये अल्लाह नाम की वो भी हैं, थोड़ी सी टेढ़ी हैं। ये सीधी है, सिंधी है अल्लाह के नाम की, अल्लाह मोहम्मद। ये देखें, यहाँ पे कोयला हमने ले आया है बारबेक्यू। ये खान साहब बड़े अच्छे हैं, यहाँ से कोयला देते हैं। ये खान है, बड़ा अच्छा इनके पास कोयला होता है, अच्छा कोयला बना के देते हैं। ये देखें कितनी सारी लकड़ी हैं। ये रहा कोयला। ये देखें, यहाँ पे सारा कोयला है। अच्छा, ये देखें, हाथ भी काला हो गया। 3 किलो दे रहे। वो देखें, गाय का चारा भी है, भूस। सिलेंडर भी पड़े हैं गैस वाले इनके पास। लकड़ियाँ देखें कितनी ज़्यादा हैं। तो यहाँ से कोयला लेने के बाद अभी आगे का तो नहीं पता, आगे कहाँ कहाँ जाएंगे। अभी ये देखें, कोयला आ चुके हैं, बाबा लेके जा रहे हैं कोयला। आप लोग भी यहाँ पे आएँ, इनसे कोयला लें और ये आपको सस्ते में कोयला देंगे बाकियों के मुकाबले। बड़ा अच्छा इनका कोयला है। सुबह अभी अपना वज़न चेक कर रहे हैं। हट, मैं चेक करता हूँ, मेरा वज़न चेक करता हूँ। 35, 36, 5, 35। सुबहान का है 28 और मेरा है 35। खाता तो बहुत कम हूँ ना, इसीलिए मेरा 35 है। ये देखें, अभी डिग्गी में सारा सामान रख दिया। बंद हो गई है, बंद है। वैसे हम लोग आ चुके हैं घर, सारा सामान लेके। अभी जब प्रोसेस स्टार्ट करते हैं तब आप लोग को दिखाते हैं। ये देखें, अभी सारा सामान बाहर निकालते हैं और लेके चलते हैं ऊपर घर में, और सारा प्रोसेस की फिर दिखाते हैं। बारबेक्यू का मसाला बना रहे हैं, तो देखें, और मसाले में ये चीज़ें ऐड होनी है। ये है मसाला, ये रही धनिया, और ये रही लहसुन, और ये अदरक, ये मिर्चें। अभी इनसे मसाला बनाएंगे और वो फिर चिकन के ऊपर देखें। अभी इनको पीसेंगे। अभी काट रहे हैं लहसुन को, सारे मसाले को ऐड करके। ये ग्राइंड भी हो सकता है, लेकिन हम लोग ग्राइंड नहीं करना चाह रहे हैं। ग्राइंड भी हो सकता है, लेकिन हम लोग इसे ग्राइंड नहीं करेंगे क्योंकि इसी तरह मज़ा आएगा ज़्यादा। देखें, अभी ये सारा मसाला पीस रहे हैं। ये इधर मिर्चें भी कटी पड़ी हैं। ये देखें, अभी ऊपर से लाल मिर्चें ऐड की हैं और साथ हल्दी भी ऐड कर दी है। लाल मिर्चें और हल्दी ऐड की है अभी। अभी नमक भी ऐड कर दिए। देखिए, अभी सारा मसाला रेडी हो चुका है और मसाले को चिकन के ऊपर डाल दिए। अभी इसको मिक्स करेंगे सही तरह। ये देखें,
जितनी अच्छी तरह आप इसे मिक्स करेंगे उतना अच्छा टेस्ट आएगा और उतनी अच्छी तरह ये आप तक तो खुशबू नहीं पहुंचती होगी, लेकिन मेरी तरफ खुशबू आ रही है और बहुत ज़्यादा स्पाइसी और मज़ेदार खुशबू है। अभी लीमू डाल रहे हैं, निचोड़ रहे हैं ऊपर, ताकि टेस्ट खट्टा भी हो और स्पाइसी भी हो, टेस्ट और बरकरार हो जाए। ये देखिए कितना ज़्यादा मज़ेदार लग रहा है। अभी फिर से दोबारा सही तरह मिक्स कर लेंगे। ये देखें कितना मज़ेदार लग रहा है, मसाला ही इतना मज़ेदार लग रहा है। अभी ये देखें मिर्चें डाल रहे हैं, ये मिर्चों के साथ तलाई करेंगे। मिर्चों के साथ इसे तलेंगे। बीच में मिक्स हो गई है मिर्चें। अभी इसको मसाला रचने के लिए इसको 3 या 2 घंटे के लिए रखेंगे। इसे ऐसे ही या तो फ्रिज में रखेंगे या तो ऐसे ही रख देंगे, ताकि मसाला अच्छी तरह अंदर चला जाए और बोटियाँ बिल्कुल सही हो जाएं। ये आग लगा लिया हमने और अभी तैयारियां कर रहे हैं। बारबेक्यू की आग लग चुकी है। ये देखें ये कोयला जोड़ के रखे हुए हैं, आग लगेगी फिर बिल्कुल सेट कर देंगे। ये थोड़ी देर बाद बारबेक्यू भी रेडी करेंगे। अभी ये देखें अहमद मेरे बाबा को मार रहे हैं, लेक्चर सुना रहे हैं। पागल अभी बड़े पापा बोटी लगा रहे हैं सीख के ऊपर। रखो भाई जान। ये देखें ये रेडी हो चुकी है। नहीं है एक मिनट रखो। धुआं खत्म कर यार चलना दे, कुछ नहीं होता। अल्लाह दे बंदे धुआं पाया सी बोल। अभी हमने बारबेक्यू लगा दिया चूल्हे के ऊपर। ये देखें अभी कुक हो रही है, थोड़ी देर में ये हो जाएगी। साइड पलटते रहना है। ये देखें एक और भी आ गया। छोटा थल्ले करो यार। ओ तेरा बोलो वे छोटा के थल्ले। अले भाई कोले ना छेड़ो। ज्यादा रख छड़े, एक बजे या 2 ना रखे। सारियां घुमावणियां नहीं होता सारी भाई साहब जो लाओ ना सारियां घुमदियां पईयां ते पकदियां पईयां सिर्फ आ जल्ला दे आए आए और वीडियो ही ऑन है। नहीं वो और वीडियो वो ग्रुप में भेजेंगे। मोहम्मद इधर आ जा बेटा। अच्छा ये निकालनी है कैसे जन। अभी हम लोग खा रहे हैं। ये देखें हाइका भी बैठी है, ईमान मोहम्मद सारे बैठे हुए हैं, अभी खा रहे हैं। ये देखें मजेदार। अभी खा कर चेक करते हैं।